हम वॉलमार्ट के चॉकलेट आइल में हैं और जो भी पहले आकर फीस्टेबल्स खरीदेगा हम उसे $10,000 देंगे। तो अब बस नॉर्मल एक्ट करो। हाँ, कोई तो आ रहा है। शांत हो जाओ, वो देख रहा है, उसकी नजर फीस्टेबल्स पर ही है। वो चला गया। कोई और आ रहा है। धत तेरे की। ओह चैनल, वो खरीदने वाले। आओ मेरे साथ। एक्सक्यूज मी, कैसे हैं आप? मिस्टर बीस्ट, क्या आपने हमारा चैनल देखा है? मैं हमेशा देखता हूँ। आपके बच्चे हैं? हाँ वो मेरा चैनल देखते हैं? हाँ बिल्कुल। और इन्हीं की तरह अगले 30 दिनों के लिए हर रोज एक इंसान जो फीस्टेबल्स खरीदकर इस QR कोड को स्कैन करेगा वो जीतेगा $10,000। हमारा चॉकलेट बार खरीदने के लिए ये रहे $10,000। मुझे ऐसा मजाक बिल्कुल नहीं। पसंद नहीं। ये पैसा बिल्कुल असली है।